अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शिराज़ और आप देख रहे हैं शिराज़ एजुकेट्स। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपका जो आईफ़ोन है उसमें अगर मसला आ रहा है शटर साउंड का। अक्सर आईफ़ोन जो हैं जैसे कि जापानीज़ वर्जन हो गए या कोरियन वर्जन्स, साउथ कोरियन वर्जन, उनको अगर म्यूट पे लगा के भी हम पिक्चर खींचें तो वो शटर साउंड करते हैं। तो आज इस चीज़ का सलूशन मैं लेके आया हूँ इस वीडियो में। तो इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। तो आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। तो अब हम आ चुके हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि मेरा आईफ़ोन का वर्जन जो है कौन सा है। अबाउट में जाएं तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि KHE लिखा हुआ है एंड पे, ये होता है साउथ कोरियन वर्जन। तो इस वर्जन का अब मैं फॉर एग्ज़ाम्पल पहले साइलेंट पे नहीं लगाता, पिक्चर खींचता हूँ। अब साइलेंट पे लगाता हूँ तो देखा आपने कि जो शटर साउंड है वो नहीं आया। तो इसका सलूशन ये है कि जब भी आप आईफ़ोन लें तो आपने जाना है जनरल से लेके आगे सेटिंग्स। अच्छा, तो यहाँ पर आप देखेंगे एक ऑप्शन जो है लैंग्वेज एंड रीजन, इस पर क्लिक करें और रीजन जो है वो अपना आप चेंज कर दें साउथ कोरिया से दूसरी कंट्री में। जैसे कि मेरा पाकिस्तान है तो इसमें मैं चेंज कर दूँगा, तो मैंने पाकिस्तान कर दिया। आप भी ऐसे कर दें। अब आप जैसे ही इस कंट्री की सिम डालेंगे या जिस कंट्री आपने सेलेक्ट किया है, जिस कंट्री से हैं, तो ये आपका जो साउंड है ये ख़त्म हो जाएगा इस तरह। तो इस तरह से जो शटर साउंड है आप आईफ़ोन का ये ख़त्म कर सकते हैं।